मॉर्निंग है फ्रेंड्स, फिर से एक नए दिन की शुरुआत हो चुकी है। अभी स्टार्ट हो रहा हूँ मैं ऊबर को। टाइम हो रहा है 12:15 और आज का सीन ये है, कल आया था स्नो स्टॉर्म। रोड पे सारी स्नो थी। ऊबर किया, अच्छा गया दिन, पैसे भी ठीक ठाक बन गए थे। फिर आते समय जब स्टॉर्म था, देख समझ कर आए, सब कुछ गुड था। चलो आपको दिखाता हूँ एक व्यू स्नो स्टॉर्म के बाद। Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen. बना है पहाड़ छोटा सा, ये अपना घर पूरा स्नो। ये तो क्लीन कर देते हैं, ये हमें ही करना पड़ता है। किसको कर रहे हैं वहाँ पर, गवर्नमेंट करती है क्लीन। चलो तो आगे बढ़ते हैं। अभी ये अपनी साइकिल, आज तो स्नो है नहीं, सिर्फ विंड है। तो चलो चलते हैं और देखते हैं आज का ऊबर कैसे चलता है। सी यू इन डाउनटाउन। हाय, वेलकम बैक। डाउनटाउन आ चुके हैं हम। अभी बज रहे ऑर्डर पे ऑर्डर और एक पहला ऑर्डर आ चुका $60 1 किलोमीटर। और यहाँ गिर रही है छोटी छोटी फ्लरीज। आज का डाउनटाउन का व्यू। ये भाई आ गए अपने। यो अब अपना पहला ऑर्डर डिलीवरी करने जा रहे हैं। वहाँ देखो इतनी स्नो थी अपने माल्टन में। यहाँ पर टाइम टू टाइम क्लीन कर देते हैं। बहुत बिजी रहता डाउनटाउन, इसलिए टाइम टू टाइम क्लीन हो जाता। थोड़ी वहाँ पर है, हवा इतनी तेज़ है, साइकिल आगे बढ़ ही नहीं रही। I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. यही है अपने को लेने का कॉलेज स्प्रिंग्स। स्कैन मारो, हो गया। इतनी बड़ा मॉल है लिकर के लिए। हर कंट्री की दारू है यहाँ पर। हाई नो, क्रेडिट। पैसे बंद हो गया। चलो यहीं पर है, 300 मीटर में डिलीवरी। ये चलो ये आगे राइट, मतलब 300 मीटर जस्ट। सिंपल है ये। चलो भाई, ये वाली बिल्डिंग है। बस वहाँ से उठाए, पीछे पीछे आए उसके। ये वाली बिल्डिंग में डिलीवरी है, $13। गुड ऑर्डर। ऐसी हो गई हालत। बैग चेंज किया मैंने। लॉक डालो और निकलो। कस्टमर को करो फ़ोन 3384। तो चलो डिलीवरी करके आते हैं। ऑर्डर डिलीवरी करने आया था, इतनी तेज़ हवा चल रही है। डिलीवर्ड। चलो चलते हैं अभी आगे। बस कर हवा, मैं ही हल जा रहा भाई।
लाइट स्नो स्टार्ट हुई है। यहाँ का व्यू दिखाता हूँ। ये स्नो थोड़ा ज़्यादा ही स्टार्ट हो गई, आज थी नहीं वैसे। यहाँ पे लगाते हैं साइकिल वरना गिर जाएगी। कुछ भी नहीं लगा यहाँ पर, हवा इतनी तेज चल रही है। पूरा पानी देखना भाई साहब। चलो चलते हैं, बहुत ठंडी हवा आ रही। ये वेव से के समझ आ गया होगा। इसके पीछे का हो गया, आज है नहीं, छोटी छोटी हो रही है फ्लरिश। फ्लरिश भी नहीं थे। चलो अंदर बैठते हैं। उठाने 1 2 3 4 पुलिस के वैन भागा के आ रहे। मैं देखा मर्डर हुआ, यहाँ के देखा ये कुछ पंगा कर दिया। ये लोग ऐसा भगा के आए, मर्डर होता है वैसे हुआ कुछ नहीं। फिर यहाँ कर देखे थे पर आने के बाद। Like, no one else. What are you talking about? If you're standing behind the vehicle, you shouldn't be behind the vehicle. But you shouldn't be behind the vehicle. How do I check? There's pedestrians here. I'm partially paralyzed. I can't turn far enough to look. Mirror's broken. It doesn't turn right. माहौल ये है, देखो ऐसा। अभी एक ऑर्डर डिलीवरी थी, हो गई। अभी जाना है मैगडी पे, बैठेंगे टाइम पास। भाई साहब क्लाउड्स देखो, यहाँ से दिखाता हूँ ये भी। लेट्स गो।